Break, Break, Break by Alfred Lord Tennyson. This is the poem about the poem. Title Break, Break, Break. Poet Alfred Lord Tennyson. Published 1842. Type Lyrical Elegy. Tone melancholic. Reflective, emotional. Theme grief, loss, time, and the power of nature. Background. This poem was written after the death of Tennyson's close friend, Arthur Hallam. It reflects the pain of personal loss and the helplessness of human beings against time and nature. Opening lines. The poet addresses the sea waves breaking on the shore. The repetition of break, break, break shows his intense emotions and sorrow. The breaking waves symbolize the eternal and indifferent forces of nature, continuing despite human grief. Contrast with life. The poet observes people living their ordinary, happy lives. Fisherman's boy playing happily, sailor's son singing freely. These simple joys emphasize Tennyson's own emotional isolation and sadness. The powerlessness of words. Tennyson expresses his inability to express his grief fully. Even though his heart is breaking with sorrow, he cannot find words powerful enough to convey his pain. This highlights how grief often leaves people speechless and broken. Reflection on loss. He reflects on the irreplaceable nature of his lost friend. Time moves forward. The sea waves continue, but his friend will never return. This loss is final, and nothing can restore what death has taken away. Nature versus human emotion. Nature is portrayed as eternal, powerful, and unaffected by human feelings. Human life is fragile, temporary, and easily broken by loss. Conclusion. Break, Break, Break expresses how grief isolates individuals from the world around them. The poem shows the contrast between the indifference of nature and the depth of human sorrow. Tennyson accepts that while nature and life go on, his personal loss remains painful and unhealed. हम ब्रेक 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 जो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने लिखा है उसका हिंदी में मीनिंग समझेंगे। ब्रेक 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 समुद्र की लहरों के बार बार किनारे से टकराने का चित्रण। ये कवि के दुख और हृदय के टूटने का प्रतीक है। ऑन द कोल्ड ग्रे स्टोन्स ऑसी समुद्र के किनारे के पत्थरों का वर्णन जो ठंडे और निर्जीव हैं। ये भी कवि के दुख की भावना को दर्शाता है। एंड आई वुड दैट माई टंग कुड अटर काश मेरी जुबान कह सकती। कवि चाहता है कि वह अपने मन के दुख को शब्दों में व्यक्त कर सके। थॉट्स दैट अराइज इन मी वे विचार जो मेरे भीतर उठते हैं कवि के मन में उठते दुख और यादों के विचार जिन्हें वह व्यक्त नहीं कर पा रहा। ओ वेल फॉर द फिशरमैन्स बॉय कितना अच्छा है उस मछुआरे के बेटे के लिए। कवि देखता है कि दूसरे लोग अपने जीवन में खुश हैं। दैट ही शाउट्स विथ हिज सिस्टर एट प्ले जो अपनी बहन के साथ खेलते हुए चिल्ला रहा है। बच्चों की निश्चिंत और मासूम खुशी कवि के दुख के विपरीत दिखाई जा रही है। ओ वेल फॉर द सेलर लैड कितना अच्छा है उस नाविक के बेटे के लिए। जीवन का एक और खुशहाल दृश्य जो कवि के दुख से अलग है। दैट ही सिंग्स इन हिज बोट ऑन द बे जो खाड़ी में अपनी नाव में गाता है। सरल सुखी जीवन के उदाहरण। एंड द स्टेटली शिप्स गो ऑन और वे भव्य जहाज आगे बढ़ते रहते हैं। जीवन और प्रकृति बिना रुके अपनी गति से आगे बढ़ते रहते हैं। टू देयर हेवन अंडर द हिल पहाड़ियों के नीचे अपने गंतव्य की ओर जहाजों का अपने सुरक्षित ठिकाने की ओर बढ़ना। बट ओ फॉर द टच ऑफ अ वैनिश्ड हैंड पर ओ उस खो चुके हाथ के स्पर्श के लिए तरस रहा हूँ। कवि अपने खोए हुए प्रियजन की याद में दुखी है। एंड द साउंड ऑफ अ वॉइस दैट इज स्टिल और उस आवाज के लिए जो अब सदा के लिए मौन हो गई है जिसे वह फिर कभी नहीं सुन पाएगा। ब्रेक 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 समुद्र की लहरें अब भी लगातार टूट रही हैं कवि के दुख की तरह। एट द फुट ऑफ द क्रैग्स ओ सी तेरी चट्टानों के नीचे हे सागर। समुद्र अपनी अनवरत लहरों से चट्टानों से टकराता रहता है। बट द टेंडर ग्रेस ऑफ अ डे दैट इज डेड लेकिन उस बीते हुए दिन की कोमल कृपा खोए हुए अतीत के सुखद पलों की याद विल नेवर कम बैक टू मी कभी भी मेरे पास लौट कर नहीं आएगी। कवि जानता है कि उसका प्रियजन और वह समय कभी वापस नहीं आएगा। ये कविता प्रेम याद और व्यक्तिगत हानि के दर्द को दर्शाती है। कवि का दिल टूट चुका है लेकिन समुद्र की तरह समय और जीवन बिना रुके आगे बढ़ते रहते हैं।